इंजन की स्टार्टिंग लंबी हो जाए और इंजन स्टार्ट करें, उसके बाद रेस दें, गाड़ी नॉकिंग करना स्टार्ट हो जाए, तो नॉकिंग का क्या रीज़न आता है और क्या मसला। तो देखें जिस तरीके से अगर आपने पेट्रोल कहीं से डाला है और पेट्रोल के अंदर कचरा या सेम है पानी की, तो वो जब आगे जाएगा तो गाड़ी नॉकिंग करना स्टार्ट हो जाएगी। तो अगर गाड़ी नॉकिंग कर रही है तो सबसे पहले आप खोलें इसका पेट्रोल फ़िल्टर और चेक करें कि पेट्रोल फ़िल्टर के अंदर कचरा या पानी की सेम तो नहीं आया, क्योंकि जब भी गंदा पेट्रोल आगे जाएगा इंजेक्टर के पास तो वो जब आग नहीं लगाएगा तो गाड़ी नॉकिंग करना शुरू हो जाएगी। ठीक है, तो हमने सबसे पहले इसका फ्यूल फ़िल्टर खोल के चेक किया है और खोल के चेक करेंगे फ्यूल फ़िल्टर में कचरा है, कार्बन नहीं। तो जिस तरीके से फ़िल्टर आप देख सकते हैं कि फ़िल्टर के अंदर गंदा पेट्रोल है और इसके अंदर कार्बन भी होगी। मैं दिखाता हूँ आपको ज़रा कचरा, जिसकी वजह से देखें ये गंद निकल रहा है। तो जब ये पेट्रोल आगे जाएगा तो ज़ाहिर बात है गाड़ी नॉकिंग करेगी इंजन। ठीक है, तो पेट्रोल एक अच्छे पंप से डलवाया करें और साथ में जब फ्यूल फ़िल्टर जो होता है वो आपकी अपनी लिमिट होती है उसकी चेंज करने की, अपनी लिमिट में वो चेंज किया करें। जब फ्यूल फ़िल्टर साफ़ है फिर भी नॉकिंग आ रही है, अगर टैपेट चेक करेंगे, टैपेट भी जाम हो जाए तब भी गाड़ी नॉकिंग करती है। और फ्यूल फ़िल्टर हमेशा पानी जैनवन डाला करें और फ़िल्टर चेक किया करेंगे फ़िल्टर बंद या ख़राब तो नहीं है। फ़िल्टर की जो फिटिंग है वो आप देख सकते हैं आसानी से फिटिंग होती है। इसके 2 लाख हैं, 2 नट हैं इसके सिविक के। ठीक है, ये एक साइड के, और इसके भी चेक करते हैं पेट्रोल साफ़ आ रहा है कि नहीं। पहले हमने चेक किया था तो उसका पेट्रोल गंदा आ रहा था, कचरे वाला, तो जिसकी वजह से हमने पेट्रोल फ़िल्टर खोल के चेक किया कि पेट्रोल फ़िल्टर के अंदर कार्बन था, कचरा था, और पेट्रोल फ़िल्टर हमने रिप्लेस कर दिया। और अभी आप देख सकते हैं पेट्रोल बिल्कुल साफ़ सुथरा पेट्रोल इसका आ रहा है। तो इसके बाद स्टार्ट करेंगे और नॉकिंग चेक करेंगे। अगर गाड़ी के अंदर नॉकिंग आ रही है तो आप चेक करें पेट्रोल के अंदर पानी या कचरा तो नहीं आया। अगर पेट्रोल की सेम है या गाड़ी के अंदर कचरा जमा हुआ है टैंकी के अंदर, तो आप वो टैंकी खोल के साफ़ करें। ठीक है, और पेट्रोल फ़िल्टर हमेशा अपने लिमिट टाइम पर रिप्लेस किया करें। जैसे स्टार्ट हो चुकी है तो बिल्कुल नॉकिंग इसमें नहीं है। अगर गाड़ी आपकी भी नॉकिंग कर रही है तो आप इसका फ्यूल फ़िल्टर चेक करें, टैपर चेक करें और चेक करें कि मतलब या प्लग आते हैं, प्लग कम ही आते हैं, ज़्यादातर टैपर और फ्यूल का मसला आता है नॉकिंग के साथ। अक्सर लोग गंद मतलब पेट्रोल पंप से पेट्रोल डालते हैं, उसके बाद नॉकिंग स्टार्ट हो जाती है, वही पेट्रोल ख़त्म होता है तो दूसरे पंप डालते हैं तो नॉकिंग नहीं करती। तो मेन रीज़न जो इसका आता है पेट्रोल नॉकिंग का, इंजन नॉकिंग का, वो आता है पेट्रोल के साथ। तो पेट्रोल हमेशा साफ़ सुथरा पेट्रोल डाला करें। तो क्या अगर वीडियो अच्छी लगी हो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।